हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे एक्सपेक्ट बी सिरप की। इसका प्रयोग एयरवेज यानी वायुमार्ग में इन्फेक्शन, अस्थमा, सांस की तकलीफ और फेफड़ों से जुड़ी खांसी के लिए इलाज के लिए किया जाता है। इसमें जो कंपोजिशन है वो है अम्ब्रोक्सिल, गुआफेनिसिन, मेंथोल और टर्बुटालिन। यह दवा बलगम को बाहर निकालने में मदद करती है और खांसी और सांस फूलने में को कम करती है। ये एक्सपेक्ट बी सिरप एल्केम लैब कंपनी की आती है। इसका प्राइस 125 रुपये है और यह किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाती है। बच्चों में इसे यूज़ नहीं कर सकते हैं, छोटे बच्चों में। बड़ों में इसकी डोज 10 ml दिन में 3 बार लेनी होती है। इसका प्रयोग हमेशा खाने के बाद ही करें।